आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम DRDO सेप्टम 10 की टाइपिंग जो आज से शुरू हुई है उसका डिटेल में रिव्यू करेंगे और आपके एक एक क्वेश्चन को डिटेल में समझाएंगे। यह वीडियो जिनकी टाइपिंग हो गई है वो पास होंगे नहीं होंगे, क्या हो सकता है उनके साथ, और जो नए लोग हैं जो जिनकी टाइपिंग अभी बाकी है उन दोनों लोगों के लिए ही फायदेमंद है। तो वीडियो को पूरा देखिए और एक एक क्वेश्चन को बारी बारी से डिटेल में डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हाईलाइट और ऑटो स्क्रॉल का। तो आपका जो कंटेंट आ रहा है वो हाईलाइट नहीं होगा ऐसा एक्सपेक्टेड था, और ऑटो स्क्रॉल नहीं होगा, तो आपको खुद से स्क्रॉल करना पड़ेगा। हालांकि ये है कि 15 से 16 लाइन आपको एक साथ ही दिखेगी, तो सिर्फ आप एक बार ही स्क्रॉल जैसे करेंगे तो आपका पूरा कंटेंट टाइप हो जाएगा, लेकिन आपको एक स्क्रॉल एक बार करना पड़ेगा। अब इसमें एक और है कि अगर ज़्यादा लाइन एक साथ है तो लाइन रिपीट होने और मिस होने का प्रॉब्लम हो सकती है आपको। तो ऐसे में ध्यान दें, जब भी आप नई लाइन में आते हैं उस टाइम ध्यान दें कि कहीं लाइन रिपीट तो नहीं कर रहे हैं या मिस तो नहीं कर रहे हैं। अगला फॉन्ट साइज जो आपका है वो 17-18 के आसपास है, एकदम छोटा नहीं है। जो सोनी टाइपिंग ट्यूटर वगैरह का होता है नॉर्मल लेंथ का उसी के आसपास है। विजिबिलिटी क्लियर है। अब 16 लाइन एक साथ दिख रही है तो फॉन्ट तो छोटा ही है, लेकिन वो अच्छे से दिख रहा है। फॉन्ट की वजह से नॉर्मली आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगला जो डाउट आ रहा है कि सर पैसेज की लेंथ क्या है, क्या हमें पता चल जाएगा कि हमने कितने के स्ट्रोक्स टाइप किए हैं? तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपने कितना टाइपिंग किया है। जैसे बाकी एग्जाम्स में क्या होता है, जब आप सबमिट करते हैं उसमें दिखा देता है कि कितने स्ट्रोक्स आपके हुए टाइप, लेकिन इसमें आपको सबमिट करने के बाद भी ये नहीं दिखाएगा कि आपने कितना स्ट्रोक किया है। अभी जो पैसेज आया था वो 1750 की स्ट्रोक्स या 350 वर्ड का नहीं था। ये हमने आपको बताया भी था कि कोई जरूरी नहीं है कि 1750 की स्ट्रोक्स का वो पैसेज दे। इसमें जिन्होंने बाद में काउंट किया, जब वो सबमिट करने के बाद अपने पेपर वगैरह से काउंट किया, तो वो बता रहे हैं कि सर 2000 से 2100 के आसपास आपका पैसेज था, 2000 से 2100 की स्ट्रोक्स का, और करीब 22-23 लाइन थी। तो अगर 2000 की स्ट्रोक्स का है, इसका मतलब है कि आपकी अगर एक दो लाइन छूट भी जाती है और एरर ठीक है, ज़्यादा गलती आपने नहीं की है, तो आप पास हो जाएंगे। तो जिनका कुछ वर्ड छूट गया है या एक दो लाइन छूट गई है, उतने से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो लोग भी पास हो जाएंगे अगर एक्यूरेसी सही है तो। हाँ, लेकिन ये है कि आगे आने वाले दिनों में पैसेज की लेंथ क्या 2000 से 2100 ही रहेगी, ये भी फिक्स नहीं है। 2200-2300 भी हो सकती है, 1800-1900 भी हो सकती है। तो आप कोशिश ये करें कि पैसेज को कंप्लीट करें। और अगर पैसेज का डिफिकल्टी लेवल देखें तो पैसेज नॉर्मल था, इसमें नंबर्स वगैरह नहीं थे, थोड़े थोड़े जैसे बड़े वर्ड थे लेकिन बहुत कम थे, बहुत बड़े वर्ड नहीं थे, एकदम नॉर्मल पैसेज आया था। कीबोर्ड कीबोर्ड जो आपका था वो मैक्सिमम लोगों को अच्छा कीबोर्ड मिला था। ये सभी कंपनियों का कीबोर्ड था अलग अलग सेंटर्स में, लेकिन कीबोर्ड जो है नॉर्मली ठीक था। अभी तक हमने जितने लोगों से बात की उनका कीबोर्ड सही था। बाकी हो सकता है कि कुछ लोगों को हार्ड कीबोर्ड मिल गया हो। अब पैसेज सिंगल एक ही पैसेज आया था या मल्टीपल पैसेज थे? क्या पैसेज के पहले कुछ स्पेस था जिसके लिए हमें टैब प्रेस करना था या नहीं था? तो आपका बस एक ही पैसेज आया था, सिंगल पैसेज आया था। आगे भी हो सकता है सिंगल आए, नहीं तो 2-3 भी आ सकते हैं, कहा नहीं जा सकता, लेकिन 70% चांस यही है कि आगे भी सिंगल पैसेज ही आएगा। और पैसेज के स्टार्टिंग में कोई स्पेस नहीं था, आपको डायरेक्ट टाइप करना शुरू करना था। अगर पैसेज के स्टार्टिंग में पहली लाइन के थोड़ा सा स्पेस होता तो वहां पे हम एक बार टैब प्रेस करते, फिर पैसेज टाइप करना चालू करते। तो आपको क्या करना है कि डायरेक्ट आज जो था वो डायरेक्ट आप टाइप करना चालू करिए और एंड तक करिए। पैसेज खत्म हो जाता है तो आप एंटर प्रेस करके
फिर से एकदम ऊपर आ जाइए और फिर शुरू से टाइप करना चालू कर दीजिए। कई टीचर्स बता रहे हैं कि स्पेस बार दीजिए, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप स्पेस बार देना चाहते हैं तो आप एक स्पेस देके भी आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन जो जनरल रूल है उस हिसाब से आप एंटर दीजिए और उसके बाद फिर से आप कंटेंट टाइप करना चालू करिए। अब जो सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि कई लोगों ने हर लाइन के बाद इंटर प्रेस कर दिया। उनका कहना ये है कि सर जो पैसेज आया है, ऊपर जो कंटेंट है उसका बॉक्स बड़ा है, लेकिन स्टार्टिंग से एंड तक सारी लाइन नहीं गई है। राइट हैंड साइड में स्पेस बचा हुआ है और काफी मतलब आधे से ज्यादा थोड़ा सा चलेंगे वहीं से फिर से दूसरी लाइन चालू हो जा रही है। तो उस चक्कर में उन्होंने स्पेस प्रेस कर दिया, उस एंटर प्रेस कर दिया। देखिए, एंटर का यूज तो तभी करना होता है कि जब पैसेज खत्म हो या कोई लाइन बीच से कट के दूसरी लाइन में हम प्रवेश करें। तो पैसेज जब खत्म होता है तभी एंटर प्रेस किया जाता है, नहीं तो आप लिखना चालू करिए और लिखते चले जाइए। तो यहाँ पे क्या है कि हमारे हिसाब से आपको कंटिन्यू टाइप करना है, स्टार्टिंग से एंड तक करिए, फिर इंटर देके फिर दोबारा चालू करिए अगर एक पैसेज है तो। लेकिन अब जिनका हो गया एंटर तो उनके लिए क्या हो सकता है, या फिर हम कल परसों में क्या करेंगे? तो दो चीजें हैं कि अगर इन्विजिलेटर कुछ नहीं बताता है तो आप कंटिन्यू टाइप करते हुए चले जाइए। अगर एग्जाम हॉल में बताते हैं कि आपको एंटर प्रेस करना है तभी आप एंटर प्रेस करिए। और जो आज एंटर प्रेस करके आ गए हैं हर लाइन में, उनका क्या हो सकता है उस पर आइए हम डिस्कस करते हैं। अगर हम इन्हीं का रूल पढ़ें तो इंस्ट्रक्शन के पॉइंट नंबर 10 में इन्होंने लिखा है कि जो 12 में जो हाफ मिस्टेक और फुल मिस्टेक्स दी हुई है, ये कह रहे हैं कि जो हाफ मिस्टेक है या फुल मिस्टेक है उसके अलावा कोई भी गलती नहीं मानी जाएगी। और इंटर ना हाफ मिस्टेक में आता है ना फुल मिस्टेक में। तो अगर इनका पॉइंट नंबर 10 देखेंगे तो उस हिसाब से ये मिस्टेक नहीं लेना चाहिए इनको। और मिस्टेक लेते भी हैं तो 23 लाइन है, 23 बार इंटर प्रेस किए हैं। अगर मान लीजिए हाफ मिस्टेक लेते हैं तो 12 गलती होगी, अगर पूरी ले लेते हैं मिस्टेक तो 23 गलती होगी। और वैसे ही आपको 35 अगर स्पीड आपकी आती है तो 35 गलती माफ है, बाकी ठीक है। तो आप इतनी अगर इसको गलती में काउंट भी करेंगे तब भी जो है आप पास हो जाएंगे, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। और ये उनकी ही लापरवाही है। कट पेस्ट करने में यही होता है कि आप पेस्ट कर दिए, पूरी लाइन तक गया नहीं, लास्ट तक। हो सकता है आगे इनका कुछ क्लैरिफिकेशन आए, नहीं तो जो एग्जाम हॉल में बताते हैं आपको वैसे ही फॉलो करना है। इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपको रिप्लाई किया जाएगा। और सभी लोग टेलीग्राम चैनल से जो लोग नहीं जुड़े हैं वो जुड़ सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।